अस्सलाम वालेकुम माय डेयरी फार्मर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपके जानवर भी माशाल्लाह से बहुत ही फिट फाट होंगे। लीजिए हमारा न्यू डेयरी फार्म तैयार हो गया है इंशाल्लाह। बहुत ही जल्द आपको यहाँ पे बहुत सारे जानवर नज़र आएंगे इंशाल्लाह। अभी तो काफ़ी शुक्र है अल्लाह पाक का, अल्लाह पाक ने जानवर दिए। बहुत ही उम्मीद है अल्लाह पाक से, अल्लाह इंशाल्लाह हमें कामयाब करेगा और इंशाल्लाह आप भाइयों के लिए मज़ीद बेहतरीन और मज़े की वीडियो पोस्ट करता रहूँगा। ये देखिए भैंस, ये माशाल्लाह कुछ ही दिनों में सेल हो चुकी है। तो ये पुरानी वीडियो थी इसलिए मैंने सोचा अपलोड कर दूं और शौक दिखाऊं अपना। ये देखिए माशाल्लाह, अल्लाह ताला रोज़ी दे जो भी ले गया इसको। छोड़ दी, चेक करें। बस अल्लाह पाक नजर बद से बचाए, नज़र बहुत लग जाती है ऐसे जानवरों को।